निकल के बच गए। खोल दो यार भैया, जल्दी खोल दो यार, लेट हो रहा है। उस दिन 4 घंटे का जाम लग गया है फाटक के चक्कर में, 2 औरतें बेहोश हो गई। तेरे को बोला था ना इस रास्ते से मत आ, दूसरे रास्ते चलते। यार फाटक बहुत लगता है यार यहाँ पे। अंदर बैठ जा भाई, गिर जाएगा। अभी अभी लगा है जस्ट, टाइम लगेगा, क्रॉसिंग है ना, एक और ट्रेन आ रही है। ये बंदा 1 घंटा पहले फाटक लगा देता है। आंटी मत जाओ यार, इधर से अभी आने वाली है ट्रेन। भाई फाटक लगने वाला है, तू भाग के सामान लिया, मैं यहीं खड़ा हूँ। ट्रेन देखता हूँ, चक्कर आता है मेरे को। मैं तो इसके चक्कर में हर बार लेट होता हूँ। भाई वो मंत्री के लिए भी नहीं खोलेगा, फाटक नहीं खोलते, रूल्स होते हैं इनके। भाई क्यों हॉर्न मार रहा है यार, खुदा के लेके जाएगा क्या? हाँ पापा, फाटक पे हूँ, कितनी देर में खुलेगा भैया? अरे भाई रुक रुक, मेरा पैर फंस गया, मेरा पैर फंस गया भाई। बंद हो गई, बंद हो गई।